ہندوستان پاکستان کی اگر بات کی جائے تو ہر ہندوستانی بولتا ہے کہ ہندوستان تو باپ ہے اور پاکستان تو جو ہے کہ بیٹا ہے. تو بھائی یہ دیکھیے, سب بنارس کی ساڑیاں ہیں, سب جو ہے کہ بنارسی ہی رہے گی. اب چاہے ریپیئر پہ بنا لو یا کہیں بنا لو, اس کا ٹکر نہیں ملے گا. نمسکار دوستو, کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اچھے ہوں گے. میں منوج بنارس سے آپ کو آج دکھاؤں گا بنارسی ساڑی. اور جو بھی ساڑیاں آپ کو دکھاؤں گا میں, اس میں آری کا اسٹون کا ورک ہوگا, جو برائڈل نان برائڈل دونوں کے لیے آپ کو مل جائے گا ہمارے یہاں. اور کوشش کروں گا کہ 10 منٹ کا اندر کا ویڈیو ہو, اس سے زیادہ لمبا نہ ہو, چونکہ آپ لوگوں کو بھی دیکھنے میں زیادہ ٹائم نہ دینا پڑے. اور یوں میں آپ لوگوں کے لیے ہفتے 10 دن کے اندر میں نیو ویڈیو لاتا رہوں گا نیو کلیکشن کے ساتھ. ہم آپ کو دکھاتے ہیں آج کا کلیکشن کیا ہم آپ کو دکھانے والے ہیں. اور چینل پہ اگر آپ ہمارے نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئکن ہٹ کر دیجیے گا, جس سے کیا ہوگا کہ نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا جب بھی میں کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کا. چلیے دوستو, ہم آپ کو دکھانا اسٹارٹ کرتے ہیں آج کا کلیکشن. اگر آپ کو اس میں سے جو بھی ساڑی پسند ہو, جیسے فار ایگزامپل ہم آپ کو ابھی یہ ساڑی دکھائیں گے, کچھ اور ساڑیاں ہم آپ کو دکھائیں گے, تو جو بھی ساڑی آپ کو پسند ہو اس کو آپ ہمارے ادھر سے لے سکتے ہیں. اسکرین پہ آپ کو میرا واٹس ایپ نمبر مل جائے گا. تو چلیے ہم آپ کو کلیکشن دکھانا اسٹارٹ کرتے ہیں. تو جیسے فرسٹ کلیکشن ہوگا آپ دیکھ سکتے ہو, تھوڑا سا آپ آج سے دکھانا. یہ سب جو دیکھ رہے ہو آپ, یہ سب پورا جو ہے کہ یہ سب نکلنے والا نہیں ہے, کپڑا پھٹ جائے گا لیکن نکلے گا نہیں. اور اس کے ساری کے اندر میں, فل ساری میں آپ کو جو ہے کہ ایسا ورک ملے گا. یہ بلو کلر کے اندر میں ہے, اس میں ہم آپ کو 3-4 کلر بھی دے دیں گے. اور آپ ایک پلو ایک بار جو ہے کہ دیکھیے, ہیوی پلو اس کا جو ہے کہ آپ کو مل جائے گا, ایک دم زبردست فل پلو کا پک لو آپ, فل پلو ایسا آئے گا. آل اوور ساری آپ کو ایسا ورک ملے گا. چلیے تو آپ کو نیکسٹ کلیکشن دکھاتا ہوں. اس کو یہاں سائڈ میں رکھتے ہیں اور نیکسٹ پیس یہ آ جائے گا اپنا. اس کو دیکھیے گا, یہ بھی پورا آری کا کام ہو رکھا ہے اس کے اندر میں بھی. یہ وہ آپ کا فل پلو, فل پلو یہ ہو جائے گی. اور ادھر باڈی آپ دکھا دیجئے, جو کہ ون سائڈ آپ کو بارڈر یہ ہیوی مل رہا ہے بنارسی کے اوپر. اور جو بھی ریٹ پرائز کی انکوائری ہوگی آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کر لیجئے گا. تو یہ سب ہو گیا اپنا آری ورک ساری. اور یہ دیکھیے ایک دم پیور برائڈل اونلی ریڈ کلر کے اندر میں. یہ دیکھیے یہ پلو آ جا رہا ہے اور یہ آل اوور ساری کا جو ہے کہ اپنا پورا کام آئے گا. اور اس ساری کے اندر میں ہم آپ کو بلاؤز بھی اس کا ڈیزائن میں ہی دیں گے. آپ اس کو دیکھ رہے ہیں نا, یہ سب پورا موتیوں کا کام. اور ساری کے اندر میں بھی آپ کو مینے کا ورک, فل ساری آپ کو جو ہے کہ ایسا ملنے والا ہے اس میں. اور جیسا کہ پلو ہم نے آپ کو دکھا دیا, فل پلو آ جائے گا. چلیے تو نیکسٹ دکھاتا ہوں آپ کو. اور نیکسٹ پیس آپ دیکھیے, یہ بھی آری کا کام ہو رکھا ہے اس میں بھی. اس کا فل گیٹ اپ آپ دیکھیے, فل گیٹ اپ اس کا آپ کو اس ٹائپ سے ملنے والا ہے. بارڈر ہو جائے گی ون سائڈ, سوری بارڈر تو آپ کو ٹو سائڈ مل رہا ہے, بٹ ہم ون سائڈ کا بارڈر ابھی آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ دیکھیے گا پورے ساری میں آپ کو ایسا ورک ملے گا آل اوور ساری کے اندر میں. یہ دیکھیے میں آپ کو فل ساری جو ہے کہ دکھا رہا ہوں, فل ساری کے اندر میں آپ کو
ऐसा वर्क आएगा। और रेट प्राइस की जो भी इंक्वायरी हो आप हमारे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कीजिए। चलिए तो आपको हम नेक्स्ट कलेक्शन की तरफ लिए चलते हैं। और साड़ियों का आप देख सकते हो कितनी हैवी ज़बरदस्त है। तो फिलहाल ये वर्क वाली साड़ी हो गई दोस्तों, वर्क के अंदर में हमने आपको दिखा दिया। अब नॉन वर्क साड़ी जो है कि चलिए हम लोग देखा जाए, जो कि कातान के अंदर में अपना आने वाला है। जो भी पीस दिखाऊंगा कातान के अंदर में ही दिखाऊंगा। ये सब कलेक्शन अभी सब न्यू है, अभी हमने दिखाया नहीं है आपको। अभी अभी ये सब एकदम न्यू प्रोडक्शन बनकर आई है। ये देखिए पल्लू आएगा फुल, ये देखिए पल्लू आएगा। और ये देखिए ऑल ओवर साड़ी के अंदर में, ये ऑल ओवर साड़ी के अंदर में आपको काम मिलने वाला है। फुल साड़ी आपको ऐसा काम मिलेगा। पल्लू हो गई आपकी और ये फुल साड़ी में आपको ऐसा काम मिलने वाला है। चलिए नेक्स्ट हो जाएगा, ये भी जाल के अंदर में ही मिलने वाला है। इसमें भी आपको मिनी का काम हो रखा है। ये देखिए इस साड़ी को आप, इसका डिजाइन देख लो एक बार। अभी इससे पहले मैंने यही पीस आपको दिखाया था, अब इस डिजाइन को आप देख लो। ये दोनों अलग अलग है, ये भी कातान सिल्क के अंदर में। ये देखिए इसका पल्लू है, ऑल ओवर साड़ी, ऑल ओवर साड़ी आप देखिए आपको ऐसा मिलने वाला है। हम देख सकते हो कितना बेहतरीन काम के अंदर में है। तो ये सब जो साड़ियाँ हैं दोस्तों, मैं आपसे बता दूँ, ये सब बनारसी लूम के ऊपर ये सब जो है कि बनाया जाता है, किसी रेपियर रुपियर के ऊपर नहीं बनता है। क्योंकि रेपियर का तो प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्वालिटी ऐसा नहीं आता है जैसा क्वालिटी हम लोग जो है कि इसको बनाकर आपको देते हैं। तो कोई चाहे जितना भी कॉपी कर ले, रेपियर मशीन पे बना ले, इलेक्ट्रॉनिक जकाट डाल ले, चिप सिस्टम बना दे, एक दिन में 100 नहीं 1000 पीस निकाले, लेकिन हम लोग एक दिन में एक पीस ही बनाते हैं। इसका टक्कर जो है कि वो 1000 पीस नहीं देने वाला है दोस्तों। चलिए तो आपको नेक्स्ट आइटम दिखाता हूँ। कहने बोलने से कोई मतलब नहीं है, लेकिन कुछ लोग जो है कि कस्टमर को बोलते हैं, बताते हैं, तो हम लोग भी मार्केट के अंदर में बैठे हैं। तो भाई ऐसा नहीं है कि आप लोग बुनकरी लाइन से जो है कि दूर हो तो आप लोगों को कोई गलत मैसेज दे। अभी कुछ दिन पहले हम किसी एक बंदे का वीडियो देख रहे थे, तो उस बंदे ने बोला, चलिए आप लोग जो है कि देखते रहिए और मेरी बातों को भी सुनते रहिएगा, अगर मैं कुछ बोलता हूँ मेरी बात अगर आपको जो है कि अच्छा ना लगे, किसी प्रकार की जो है कि मैं बनी बनाई अगर बोलता हूँ आपको समझ में आए, तो आप मुझे भी जो है कि बोलिएगा, मैं उसको सुनूँगा। और मैं जो भी बातें बोलता हूँ, जो फैक्ट होता है वही बातें बोलता हूँ। तो पल्लू आने वाला है, तो मैं किसी एक पर्सन का वीडियो देख रहा था, तो उन्होंने वीडियो के अंदर में साड़ियों का रेट प्राइस जो है कि सारा चीज़ शो कर रहे थे। तो उनसे पूछा गया कि सर इस साड़ी को बनाने में कितना टाइम लगता है, तो उन्होंने बताया कि सर इसको बनाने में 15 से 20 दिन का टाइम लगता है। और साड़ी की प्राइस पूछी गई तो उन्होंने बताया 1000-1200 रुपया ऐसा कुछ। तो आप सोच सकते हो दोस्तों कि आज महंगाई के ज़माने में 15 दिन में अगर कोई बंदा एक साड़ी बनाता है और 1500 या 2000 रुपये का, मान लो 4000 रुपये का ही सेल करता है, तो आप सोचिए लेबर कॉस्ट ही उसका कितना गिर जाएगा। कोई बंदा आज के डेट में जो है कि
300-400 रुपये के नीचे काम नहीं करेगा, और 4000 तो जो है कि ओनली वो खाली लेबर का कॉस्ट निकल जाएगा, प्लस जो है कि मटेरियल मशीन का खर्चा ये सब कहाँ से आने वाला है। तो मैं ऐसी बातें नहीं बोलता हूँ, और ऐसा भी नहीं कि जो इंसान बोलता है कि रेपियर पे हम लोग इसको बनाते हैं, एक दिन का 100 साड़ी का प्रोडक्शन है, बनारस वाले 4 दिन में 5 दिन में एक साड़ी बनाते हैं, 3 दिन में 2 दिन में एक साड़ी बनाते हैं, और हम लोग रेपियर पे बनाते हैं तो हमारा प्रोडक्शन अच्छा है, सस्ता है। तो वही मैं बोल रहा था, रेपियर पे बना लें, इलेक्ट्रॉनिक जैकार्ड लगा लें और चिप से मेमोरी से डिजाइन बना लें, लेकिन जो चीज़ हम लोग आपको बना कर देंगे दोस्तों, वो चीज़ आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। और इन साड़ियों की कारीगरी आप देखिए, ये सब जो है कि अपना बनारसी लूम के ऊपर है, किसी रेपियर के ऊपर नहीं। और मैं आपसे बता दूं, इन साड़ियों के जितनी भी साड़ी मैं आपको दिखाया हूं, इन साड़ियों को बनाने का टाइमिंग जो होता है, तकरीबन जो है कि आप पकड़ के चलिए 12-14 घंटे तक की जो है कि समय लगती है। तो बस यही सब बोलना बताना था आप लोगों को, कि आप लोगों को भी कुछ नॉलेज हो जाए, जानकारी हो जाए, और जो भी जानकारी हो फैक्ट हो, फैक्ट बोले तो सही जानकारी आप लोगों को मिले, गलत जानकारी देना और गलत बोलना अंधेरे में रख के काम करने में मज़ा नहीं आता है, क्योंकि आप एक बार जो है कि गलत बोलकर काम कर लोगे, बार बार नहीं। तो हम लोगों को दोस्तों बार बार काम करना है। तो चलिए बस यही सब है, आज का कलेक्शन हम आपको दिखाएँ, और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर लेना, और हमारी बातों से अगर किसी भाई को, किसी सज्जन को ठेस पहुंचा हो तो उसके लिए जो है कि मैं क्षमा मांगता हूं आप लोगों से। लेकिन हाँ, अगर ठेस पहुंचा हो तो मैं तो यही बोलूँगा कि आप लोग जो है कि नेक्स्ट टाइम ऐसी जो है कि गलत इन्फॉर्मेशन, गलत चीज़ें लोगों को ना बताइएगा। चूँकि लोग कहते हैं ना कि हिंदुस्तान पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो हर हिंदुस्तानी बोलता है कि हिंदुस्तान तो बाप है और पाकिस्तान तो जो है कि बेटा है। तो भाई ये देखिए, ये सब बनारस की साड़ियाँ हैं, ये सब जो है कि बनारसी ही रहेगी। अब चाहे रेपियर पे बना लो या कहीं बना लो, इसका टक्कर नहीं मिलेगा। चलिए तो दोस्तों वीडियो को यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू कलेक्शन के साथ में।